जो है वो डेवलप। वहीं भरतपुर जिले के मलाह गांव में कफ सिरप पीने से एक बच्चे की मौत और 2 बच्चों के बेहोश होने का मामला सामने आया है, जिससे इलाके में हड़कंप मच गया। मृतक के परिजनों का आरोप है कि उनके बच्चे को जुकाम खांसी की शिकायत थी और उसे इलाज के लिए गांव के उप स्वास्थ्य केंद्र पर लेकर के गए, जहां एक एएनएम के द्वारा उसे खांसी की सिरप दी गई, जिससे पीने के बाद बच्चे बेहोश हो गए, जिसके बाद उन्हें जनाना अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां से जयपुर रेफर कर दिया गया, जहां बच्चों ने 5 दिन के बाद दम तोड़ दिया। तो ये बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं भरतपुर से, जहां पर खांसी की सिरप पीने से बच्चे बेहोश हो गए और 2 बच्चों ने 5 दिन तक इससे जूझने के बाद अपना दम तोड़ दिया। तो मेरा भाई का लड़का है और ये बच्चा बीमार हो गया था सुबह में 8-9 बजे के करीब में। तो ये बच्चे को वो ले गया था हॉस्पिटल सरकारी में, तो वहाँ दिखा के लिया है। उसने खांसी जुकाम की दवाई लेके घर पे आ गया। करीब 1 बजे उसको दवाई एक ढक्कन दी, एक ढक्कन दे के उसको फिर सुला दिया। फिर वो बेहोश मिली थी निहाल सिंह के बारे में कि कोई, इसके बारे में मैंने टीम भेजी है उसके गांव पे, पता कर रही है कि एक्चुअल स्थिति